इस तस्वीर में ऐसा लगता है कि जैसे कोई खो ही जाए। दूर तक फैली हुई एक सड़क और बराबर में बहती हुई गंगा जी। राजा जी नेशनल पार्क का इससे सुंदर दृश्य हो ही नहीं सकता। और सुपर बाइकर्स को क्या चाहिए? एक खाली सड़क। शोभित और वरुण अपने टाइगर ट्रायम्फ और कावासाकी C1000 को लेकर जब निकले तो उन्हें ऐसा लगा मान लो सब कुछ उनके लिए ही बना हो। सुपर बाइक्स की दीवानगी इन दिनों दिल्ली और आसपास के शहरों में एक तरह से सर चढ़कर बोल रही है। अभी तक भारत में इसका बाजार नहीं था, लेकिन अब ट्रायम्फ, कावासाकी, डुकाटी जैसी सुपर बाइक्स आसानी से उपलब्ध हैं। राजा जी नेशनल पार्क में इन सुपर राइडर्स ने अपना जलवा बिखेर दिया। हालांकि उनको देखने के लिए बहुत कुछ मिला। हिरन, वाइल्ड बोर, तरह तरह के पक्षी, हाथी। हालांकि टाइगर्स को ये नहीं देख पाए। राजा जी नेशनल पार्क के पास यमकेश्वर गांव है, जो कि चीला रेंज से लगभग 25 किलोमीटर दूर अंदर घने जंगल में स्थित है। आसपास ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं और यहाँ आपको कभी भी गर्मी नहीं सताएगी, क्योंकि राइडर्स ने जब यहाँ पर डेरा डाला तब भी दिल्ली जैसे इलाकों में 41 डिग्री सेल्सियस तापमान था। लेकिन यहाँ एकदम ऐसी हवा चल रही थी कि मानो सबको ठंडक और सुकून प्रदान कर रही थी। और राइडर्स को क्या चाहिए? एक लंबी राइड के बाद कुछ आनंद के पल।